أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا مولانا بالقاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم أيها الناس قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم محترم سامعین ماہ مبارک رمضان بہت نزدیک ہے اور یہ وہ ایام ہیں کہ جن میں ہم سب کو چاہیے کہ ماہ مبارک کے لیے تیاری کریں اور یقیناً ہم ہر سال ماہ مبارک کی آمد پر اپنے آپ کو تیار کرتے تھے اپنے گھروں کو تیار کرتے تھے اپنی امام بارگاہ اپنے سینٹرز مسجد کو تیار کرتے تھے اور ہر سال ہم سب کا دستور یہ تھا کہ ماہ رمضان کی تیاری میں اپنے آپ کو اس طرح سے تیار کرتے تھے کہ اب ہمیں انشاءاللہ مسجد میں جا کر کے افطار کرنا ہے سینٹر میں جا کر کے ہمیں دعائیں پڑھنی ہے سینٹر میں جا کر کے ہم لوگوں کو گیٹ ٹوگیدر کرنا ہے لیکن اس بار جو ماہ رمضان آنے والا ہے وہ گزشتہ سالوں سے بالکل مختلف ماہ رمضان ہے اس لیے کہ اس بار جو ماہ رمضان آنے والا ہے اس کی تیاری ہمیں بالکل مختلف انداز سے کرنی ہے اس لیے کہ گزشتہ سالوں میں جب ہم کسی سے پوچھتے تھے کہ ماہ رمضان کی تیاری کس طرح سے کر رہے ہیں تو لوگ کہتے تھے کہ بہت جلدی وہ مہینہ آنے والا ہے کہ جب ہم لوگوں سے ملاقات کریں گے بہت جلدی وہ مہینہ آنے والا ہے کہ جب ہم ساتھ مل کر کے افطار کریں گے بہت جلدی وہ مہینہ آنے والا ہے کہ جب ہم ساتھ مل کر کے اسپورٹ کریں گے کھیلیں گے بہت سارے ایکٹیویٹیز جو ہم لوگ کرتے تھے لیکن اس بار جو مہینہ آنے والا اس بار جو ماہ رمضان آنے والا ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس بار ہم حقیقی معنی میں ماہ رمضان کی تیاری کرنے والے ہیں کیا سینٹر کو سجانا کیا اپنے آپ کو لوگوں سے ملنے کے لیے آمادہ کرنا کیا اپنے آپ کو اس چیز کے لیے آمادہ کرنا کہ ہم سب ساتھ مل کر کے افطار کریں گے کیا یہی ماہ رمضان کی تیاری ہے عزیزو یقیناً یہ ماہ رمضان کی تیاری نہیں ہے ماہ رمضان کی تیاری اسپریچولی تیاری ہوتی ہے ماہ رمضان کی تیاری مینٹلی اور معنوی تیاری ہوتی ہے اس بار اللہ نے ہم سب کو موقع دیا ہے کہ صرف اور صرف معنوی تیاری کریں اپنے دل کو آمادہ کریں اپنی روح کو ماہ رمضان کے لیے تیار کریں اپنے وجود کو ماہ رمضان کے لیے تیار کریں اور کس طرح سے تیار کریں یہ تیاری کتنی اہم ہے رسول اللہ نے اپنے زمانے میں ایک مکمل خطبے کے ذریعے سے امت مسلمہ کو ماہ رمضان کے آنے سے پہلے مسلمانوں کو تیار ہونے کے لیے آمادہ کیا ہے کس طرح سے مشہور و معروف خطبہ ہے کہ جو آپ ہر سال ماہ شعبان کے آخری جمعے میں علماء سے اس کو سنتے آئے ہیں کہ پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا کہ ایوہ الناس اے لوگو قد اقبل علیکم شہر اللہ کہ اے لوگو اللہ کا مہینہ ہاں یہ نہیں کہا ماہ رمضان آنے والا ہے کہا کہ اللہ کا مہینہ آنے والا ہے اللہ نے اس مہینے کو اپنے سے منسوب کیا ہے مطلب کیا یعنی جتنے بھی مہینے ہیں ان مہینوں میں ایک خاص اہمیت پروردگار کو اس ماہ پروردگار کے نظر میں اس ماہ رمضان کو اس مبارک مہینے کو حاصل ہے یعنی یہ مہینہ عام مہینوں جیسا پروردگار کی نگاہ میں نہیں ہے قد اقبل الیکم شہر اللہ اللہ کا مہینہ تمہاری طرف آ رہا ہے اور کس طرح سے آ رہا ہے خالی ہاتھ آ رہا ہے نہیں بالبرکت والرحمت والمغفرہ
और वो तीन हदियों को लेकर के तुम्हारे पास आ रहा है। कौन से हदिये? एक बरकत का हदिया लेकर के आ रहा है, एक रहमत का हदिया लेकर के आ रहा है, और एक मगफिरत का हदिया लेकर के आ रहा है। तो अजीजों, हमें ये तीन चीज़ें माह रमज़ान में कम अज़ कम, यानी रसूल अल्लाह के हवाले से जो आपने इरशाद फरमाया, ये तीन चीज़ें हमें इस माह रमज़ान से रिसीव करनी है और अपने आप को तैयार करना है। तैयार क्यों करना है? नंबर एक, ताकि इन तीन चीज़ों को हासिल करें। और तैयार क्यों करना है? देखें, जब भी हमें कोई अपने यहाँ बुलाता है, हमें कोई दावत पे बुलाता है, हमें घर पे बुलाता है, या हमें किसी मीटिंग के लिए बुलाता है, तो हम उस मीटिंग के लिए, उस दावत के लिए अपने आप को तैयार करते हैं, अच्छा लिबास पहनते हैं, अपने आप को ड्रेसअप करते हैं, अपने आप को साफ सुथरा करते हैं, ताकि अपने आप को अपने मेहमान के सामने प्रेजेंटेबल बना सके, अपने आप को अपने मेहमान के सामने सुर्ख रू बना सके। तो अजीजों, माह रमज़ान में रसूल अल्लाह कहते हैं कि قد دعيتم الى ضيافه الله, इस माह रमज़ान में अल्लाह तुम्हें अपना मेहमान बना रहा है। तो अजीज़ों, हमें इस माह रमज़ान में दाखिल होने से पहले ज़रूरी है कि हम अपने आप को अल्लाह की बारगाह में प्रेजेंटेबल बनाएं, अपने आप को इतना खूबसूरत और सुर्ख रूह बनाएं, सुर्ख रूह बनाएं कि परवरदिगार के सामने हम शर्मिंदा ना हों, अपने मेहमान की बरकात से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो आइए, इन किस तरह से हम तैयारी करें? हमारे आठवें इमाम, इमाम अली रज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, का एक सहाबी है जिसका नाम है अब्दुस्सलाम इब्न सालिह अल-हरवी। अब्दुस्सलाम इब्न सालिह अल-हरवी इमाम की खिदमत में आते हैं, जिनका लक़ब है अबसल्त। हाँ, बहुत मशहूर मारूफ सहाबी हैं मौला के, अबसल्त इमाम की खिदमत में आए। जैसे इमाम की खिदमत में आए तो इमाम ने अबसल्त से सवाल किया, और क्या सवाल किया कि ए अबसल, इन्ना शाबान कद मदा अक्थरहु, क्या ए अबसल, क्या माह शाबान का अक्सर व बेशतर हिस्सा गुजर नहीं गया है? वहादा आखिर जुमअतिन मिन्हु फतदारक फीमा बकिया मिन्हु तकसीरक फीमा मदा मिन्हु। ए अबसल, माह शाबान का अक्सर व बेशतर हिस्सा जो है वो गुजर चुका है, चंद दिन बाकी रह गए हैं, एक हफ्ता बाकी रह गया मैक्सिमम, अगर कहें कि अय्याम को अगर हम गिनना चाहें तो मैक्सिमम एक हफ्ता, बल्कि एक हफ्ते से भी कम बाकी रह गया है। तो इमाम कहते हैं कि इसके अंदर क्या करो, माह रमज़ान के वेलकम की तैयारी करो, अपने आप को खुदा का मेहमान बनाने की तैयारी करो। किस तरह से करो? इमाम कहते हैं फतदारक। हाँ, कहा कि ए अब्दुस्सलाम, ये जो चंद दिन बाकी रह गए इनका मैक्सिमम बेनिफिट उठाओ, यानी अभी तलक अगर माह शाबान में तुमने इबादतें नहीं की है, अगर तुमने इस्तगफार को मिस कर दिया है, अगर तुमने दुआओं को छोड़ दिया है, अब तलक माह शाबान में अगर तुमने रोज़े नहीं रखे हैं, तो अब उन तमाम चीज़ों को अंजाम दे लो, वलो बहुत थोड़े दिन बाकी हैं, लेकिन ये तैयारी ज़रूर करो ताकि परवरदिगार के मुबारक महीने का इस्तकबाल कर सको। इमाम कहते हैं फतदारक मिन हो फीमा बकिया मिन, जितने भी दिन बाकी रह गए उनको तदारक करो, उनको परसीव करो, उसका मैक्सिमम बेनिफिट उठाओ। वाह, और किस तरह से उठाओ? इमाम कहते हैं वा अलैका बिल इकबाल अला मा यानीक व तर्क मा ला यानीक। इस्तकबाल इस तरह से करो, हर उस काम को अंजाम दो, हर उस फेल को अंजाम दो कि जो तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद हो, हर उस फेल को अंजाम ना दो कि जो तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद ना हो। इसका मतलब यह है कि इंसान जब दुनिया में काम करता है तो कुछ काम ऐसे होते हैं कि जिनका बेनिफिट इंसान को मिलता है, कुछ काम हम ऐसे भी करते हैं कि जिनका बेनिफिट हमें ना इस दुनिया में मिलता है ना आखिरत में मिलता है। यकीनन वो काम कि जिनका हमको बेनिफिट मिलने वाला है और जिनका बेनिफिट बाकी रहने वाला है, वो हमारी नमाजें हैं, वो अल्लाह से कुर्बत है, अल्लाह की नज़दीकी है, वो दुआओं का पढ़ना है, वो हर वो अमल अंजाम देना है कि जिससे हमारा अल्लाह राज़ी हो जाए। अगर हमारा अल्लाह राज़ी हो गया तो ये हमारा फ़ेल हमको फ़ायदा पहुँचाने वाला है,
और अगर कोई हम ऐसा फेल अंजाम दे कि जो हमें फ़ायदा ना पहुंचाए, कोई लग्व अमल हो या जो हमें नुकसान दे, तो इमाम कहते कि तुम्हारे पास वक्त बहुत कम है, लिहाजा तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि सिर्फ वो फेल अंजाम दो, उस अमल को अंजाम दो कि जो तुम्हारे लिए फ़ायदा पहुँचाने वाला है। और उसके बाद इमाम फरमाते हैं कि कौन से अमल अंजाम दे, वअलैका बिल इक़बाली अला मा यानिक व तर्क मा ला यानिक व अक्थिर मिन अद्दुआ वल इस्तिग़फारी व तिलावतिल कुरान व तुब इलल्लाह मिन ज़ुनूबिक। इमाम कहते हैं कि चार चीज़ें, मौलाना ने एक ही जुमले में कहा कि चार चीज़ें हैं, कौन सी फ़ायदा पहुँचाने वाली, वो चार चीज़ें हैं। नंबर एक, वह अक्सर मिनत दुआ, ज्यादा से ज्यादा दुआ करो। ये जो इमाम अब्दुस्सलाम से कह रहे हैं, ये सिर्फ अब्दुस्सलाम से नहीं है, हम आपसे कह रहे हैं कि माह रमजान की तैयारी किस तरह से करनी है। इमाम कहते हैं माह रमजान की तैयारी इस तरह से करनी है कि ज्यादा से ज्यादा दुआ इस माह शाबान के अंदर अंजाम दो, इसलिए कि अगर तुमने दुआ अंजाम दे ली, दुआ का मतलब क्या है, यू गेट क्लोजर टू अल्लाह सुबहानहू व तआला, आप अल्लाह से नज़दीक हो जाएंगे। यानी अगर आपने अपने आप को अल्लाह से नज़दीक कर लिया, तो इसका मतलब यह है कि आपने माह रमदान के लिए तैयारी कर ली है, माह रमदान के इस्तकबाल के लिए आप आमादा हैं। माह शाबान में हमें क्या क्या तैयारियाँ करनी है, माह शाबान में हम सबको अहले बैत ने कहा है कि मुनाजात शाबानिया पढ़ें, सलावात शाबानिया, अमेजिंग दुआ है, ब्यूटीफुल दुआ, हैरत अंगेज मुनाजात शाबानिया, बेहतरीन दुआ है मुनाजात शाबानिया। अब अगर अब तलक मोमिनीन ने हमने नहीं पढ़ी है, तो इमाम कहते हैं कि इन दुआओं को पढ़ो, ज्यादा से ज्यादा दुआओं को पढ़ो। व अक्थर मिन दुआ, ज्यादा दुआ करो। वल इस्तगफार, इमाम कहते हैं कि दूसरी चीज़, दूसरा अमल जो तुम्हारे काम आने वाला है और जिसके ज़रिए से तुम्हें माह रमज़ान के लिए तैयारी करनी है, वो है इस्तग़फ़ार, तौबा, अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों की मग़फ़िरत। और जब इस्तग़फ़ार की बात आती है, तो सिर्फ गुनाहों से मग़फ़िरत की बात नहीं होती है। आप सूरह नूह को जा करके उठा करके देखें, परवरदिगार ने वेरियस बेनिफिट, मुख्तलिफ और मुतअद्दिद फवायद इस इस्तग़फ़ार के हवाले से बताए हैं कि तुम इस्तग़फ़ार करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। इसके फ़ायदे क्या हैं, सिर्फ नंबर एक, गुनाहों को मग़फ़िरत हासिल होती है, इंसान गुनाह किए इंसान ने, परवरदिगार उन गुनाहों को माफ़ करता है। सूरह नूह में देखें कि अगर तुम्हारे पास औलाद नहीं है, परवरदिगार कहते हैं कि अगर तुम इस्तग़फ़ार करोगे तो युम्दिदुकुम बिअम्वालिन व बनीन, अल्लाह तुम्हें औलाद इनायत करेगा। तुम्हारे पास माल नहीं है, पैसे के हवाले से परेशान हो, जॉब नहीं है, बिजनेस नहीं चल रहा है, तो इस्तग़फ़ार करो। और इसी तरह से वहाँ पर सूरह नूह के अंदर जिक्र हुआ है कि अगर कोई वबा आई है, मसलन पेंडेमिक आ गया, कहत पड़ गया, वबा के अंदर जो है एक पेंडेमिक में जो है वो वबा है, हर तरफ जो है बीमारी फैली हुई है, हर तरफ जो है अल्लाह का अजाब फैला हुआ है, तो ऐसे मौके पर इस्तग़फ़ार करो। इस्तग़फ़ार इस वक्त के लिए भी बहुत अहम है, माह रमज़ान की तैयारी के लिए भी बहुत अहम है, और माह शाबान के आमाल में भी बहुत अहम है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। उसके बाद इमाम फरमाते हैं कि वतिलावतिल कुरान, तीसरी चीज़, पहली चीज़ क्या थी कि ज़्यादा दुआ करें, ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें, तीसरी चीज़ तिलावत कुरान मजीद करें माह शाबान के अंदर। क्यों तिलावत कुरान का हुक्म दिया गया है, इसलिए कि कुरान मजीद हमारे दीन का उसूल है, हमारी ज़िंदगी का उसूल है, परवरदिगार की मुकद्दस किताब है, डिवाइन कॉन्स्टिट्यूशन है, डिवाइन प्रिंसिपल्स इसके अंदर हैं। हम आम तौर से कुरान मजीद की तिलावत कब करते हैं कि जब हमें अपने मरहूमीन याद आते हैं। हम कुरान मजीद की तिलावत कब करते हैं, उस वक्त करते हैं कि जब हमें सवाब हासिल करना हो। यकीनन कुरान मजीद जो है हमारे मरहूमीन के लिए ईसाल सवाब का सबब बनता है, यकीनन कुरान मजीद हमारे लिए सवाब का सबब बनता है। लेकिन कुरान मजीद सिर्फ सवाब और मरहूमीन के लिए ईसाल सवाब नहीं है, बल्कि कुरान मजीद हम सब के लिए ज़ाबता हयात है, कुरान मजीद हम सब के लिए ज़िंदगी गुजारने का उसूल है।
तो इमाम कहते हैं व तिलावतिल कुरान, इस माह शाबान में तिलावत कुरान करो, ज़्यादा से ज़्यादा करो, अपने आप को कुरान से मानूस करो, अपने आप को कुरान मजीद से फैमिलियराइज करो, इसलिए कि तुम माह रमदान के अंदर दाखिल होने वाले हो और माह रमदान वो महीना है कि जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ है। लिहाजा कुरान मजीद की अगर अक्सर आपको बरकतें हासिल करनी है, ज्यादा बरकतें हासिल करनी है, तो अपने आप को अभी से माह रमजान में दाखिल होने से पहले अपने आप को कुरान मजीद से मानूस करना पड़ेगा, अपने आप को कुरान मजीद से अटैच करना पड़ेगा। अगर हमने माह शाबान में अपने आप को कुरान मजीद से मानूस कर लिया तो जब माह रमजान आएगा तो हम इसके मैक्सिमम और ज्यादा से ज्यादा फवायद हासिल कर सकते हैं। और फिर चौथा जुमला इमाम इरशाद फरमाते हैं कि वतुब इलल्लाह मिन ज़ुनूबिक, इस माह शाबान में अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों की तौबा करो। इसलिए कि गुनाह वो चीज़ है कि जो इंसान के दिल को पाकीज़ा नहीं रहने देते, जो इंसान के दिल को गंदा कर देते हैं, इंसान के दिल को फिल्थी बना देते हैं। अगर इंसान के पास फिल्थी दिल है, इंसान के पास पाकीज़ा दिल नहीं है, इंसान का दिल गुनहगार दिल है, तो फिर ऐसा दिल रिसेप्ट नहीं होता है, ऐसा दिल रेसिपिएंट नहीं होता है। चूंकि माह रमजान में अल्लाह अपनी बरकतें नाजिल करने वाला है, अपनी रहमतें नाजिल करने वाला है, मगफिरत की बारिश करने वाला है, माह रमजान में परवरदिगार हमारी दुआओं को सुनने वाला है, माह रमजान में पूरे साल के आमाल हमारे मुकद्दर होते हैं, माह रमजान के अंदर परवरदिगार हमसे करीब होने वाला होता है, माह रमजान में परवरदिगार हमारे ऊपर अपनी नेमतों रहमतों की बारिश नाजिल करने वाला होता है। लिहाजा इन तमाम चीजों को हासिल करने के लिए जरूरी यह है कि हमारा दिल पाक हो। अगर दिल पाक है तो हम परवरदिगार की इन तमाम नेमात को हासिल कर सकते हैं, और अगर दिल पाक नहीं है तो फिर हमारे ज़र्फ़ में इतनी सलाहियत नहीं है कि माह रमजान की बरकतों को हासिल करें। आइए हम सब मिलकर के दुआ करें कि परवरदिगार हम सबको माह रमजान की बरकतें हासिल करने की तौफीक इनायत फरमा, और हम सबको आज ही से माह रमजान के लिए तैयारी करने की, हकीकी माना में तैयारी करने की तौफीक इनायत फरमा। واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين।